रजनी भागवान ने अपने पति की याद में उनके जन्मदिन पर लिखी एक भावुक कविता। न्यूज़ पेपर मशहूर लेखिका और कवयित्री रजनी भागवान ने अपने दिवंगत पति की याद में उनके जन्मदिन के अवसर पर एक अत्यंत भावुक और हृदयस्पर्शी कविता लिखी है। इस कविता में उन्होंने अपने पति के साथ बिताए पलों को याद किया और उनके प्रति अपने गहरे प्रेम और आदर को शब्दों में पिरोया है। कविता का मुख्य भाव यह है कि प्रेम कभी समाप्त नहीं होता, भले ही व्यक्ति शारीरिक रूप से हमारे साथ न हो। रजनी भागवान ने अपनी कविता में यह भी व्यक्त किया है कि कैसे उनके पति की यादें और उनकी शिक्षाएं अब भी उनके जीवन का हिस्सा है और उनका मार्गदर्शन करती रहती हैं। रजनी भागवान ने यह कविता सोशल मीडिया पर साझा की, जिसे उनके प्रशंसकों ने सराहा। उनके प्रशंसकों ने कविता को पढ़कर गहरी सहानुभूति और समर्थन व्यक्त किया। ये कविता न केवल उनके व्यक्तिगत जीवन की झलक देती है, बल्कि ये उन सभी के लिए प्रेरणादायक है जिन्होंने अपने प्रियजनों को खोया है। भागवत जी, आपकी धर्म पत्नी की ओर से आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। जन्म पाने के बाद आप हो गए थे हमारे, पकड़ के हाथ हम दोनों चलते रहे किनारे किनारे। ऐ मेरे शहंशाह, मैंने तुम्हें अपना सरताज कहा। ऐ मेरे शहंशाह, मैंने तुम्हें अपना सरताज कहा। मेरे जीवन का नूर बनकर मेरी आँखों में रहा। चेहरे बदल सकते हैं, आत्मा तो वही होगी। चेहरे बदल सकते हैं, आत्मा तो वही होगी। बन के तेरी जोगन, तेरी राह देखूंगी मेरे जोगी। मेरी दुआ है रब से तुम जहाँ भी रहो सलामत रहो। मेरी दुआ है रब से तुम जहाँ भी रहो सलामत रहो। प्यार तो तुम भी करते हो हमसे, तुम कहो या न कहो। बागवां रजनी एक फूल लिए बैठी है तुम्हारे लिए। बागवां रजनी एक फूल लिए बैठी है तुम्हारे लिए। एक बार फिर से आके मुस्कुरा दो हमारे लिए। 22 सितंबर 2021 को वो फिर मुबारक दिन आया। 22 सितंबर 2021 को फिर वो मुबारक दिन आया और आपकी धर्मपत्नी रजनी भागवान ने आपका जन्मदिन मनाया और आपके जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं देते हुए फिर वही गीत गुनगुनाया। आजा रे परदेसी, आजा रे मैं तो कब से खड़ी इस पार की अखियाँ थक गई पंथ निहार। आजा रे परदेसी, मैं तो कब से खड़ी इस पार की अखियाँ थक गई पंथ निहार।
तड़पत हूँ मैं सांझ सवेरे। आजा रे मैं तो कब से खड़ी इस पार की अखियाँ थक गई पंथ निहार। आजा रे परदेसी। मैं हर जन्म में आपका इंतज़ार करूँगी। रजनी तुम्हारी है मेरी प्रीतम, तुम्हारी ही रहूँगी।